हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मेरे चैनल का नाम है वर्ड मीनिंग सीखो। आज मैं आपके लिए कुछ जानवरों के नाम और उनके बच्चों के नाम की वीडियो लेकर आई हूँ। नेम ऑफ एनिमल्स एंड देयर किड्स। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रॉग, मेंढक। मेंढक के बच्चे को बोलते हैं टैडपॉल। क्या बोलते हैं? टैडपॉल। एस, गधा। गधे के बच्चे को बोलते हैं फॉल। क्या बोलते हैं? फॉल। गॉट, बकरी। बकरी के बच्चे को बोलते हैं किड। हैन, मुर्गी। मुर्गी के छोटे बेबी को बोलते हैं चिकन। मुर्गी के बच्चे को बोलते हैं चिकन। बियर, रीच। रीच के बच्चे को बोलते हैं कब। डॉग, कुत्ता। इसका तो सबको पता ही होगा, पपी बोलते हैं। कुत्ते के बच्चे को बोलते हैं पपी। काऊ, गाय। गाय के बच्चे को बोलते हैं काफ। हॉर्स, घोड़ा। घोड़े के बच्चे को बोलते हैं कॉल्ट। टाइगर, चीता। चीते के बच्चे को बोलते हैं कब। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। थैंक यू। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।